अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल गोट फार्मिंग टिप्स। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। और आज की वीडियो जो है हमारी वनडे के ऊपर है कि जानवरों को आपने मोटा करना है, हरबा करना है। बेशक बकरियां हैं या आप बकरे फार्मिंग कर रहे हैं, तो उसके बारे में एक वंडा है जो कि जानवर में अक्सर इस्तेमाल करते हैं हम। पायलट्स वाला वंडा भी है, खाल वाला वंडा है, या दूसरे जितने भी वंडे आप इस्तेमाल कर रहे हैं। उनमें से एक क्वेश्चन आया था हमारे भाई का, भाई मोहम्मद सागर साहब, सियालकोट समबड़ियाल से उनका ताल्लुक़ है। उन्होंने से हमसे पूछा था कि क्या हम वंडा जो है वो पानी में डाल के दे सकते हैं। तो इसी के बारे में आपको डिटेल से मालूमात देंगे, क्या इसका फ़ायदा है, कोई नुकसान तो नहीं है, और किस तरह हम कितनी क्वांटिटी में हमें देना चाहिए। तो जितने न्यू व्यूअर्स आए हैं, वीडियो पे तमाम से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर किया करें। तो आते हैं टॉपिक की तरफ। शाद भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उस्मान भाई आप ठीक हैं? जी, अल्लाह का शुक्र। शाद भाई आज हमने भाइयों को, क्योंकि हमने वनडे पे शायद कोई वीडियो मेरे ख्याल नहीं अभी तक बनाई, तो इसी पे क्वेश्चन भी आ गया था। जी तो सागर भाई ने क्वेश्चन किया था कि क्या हम जो है बाज़ार से वंडा मिलता है उसको पानी में डाल के हम दे सकते हैं, और उसका फ़ायदा कितना रिजल्ट हमें मिलेगा, और किस किस तरह हमें देना चाहिए। अच्छा उस्मान भाई, ये ना जी इस इसको कहते हैं पानी वाला वंडा। जी वंडा नॉर्मली होता है, सिर्फ पानी में मिक्स करके देते हैं। जी, वंडा शायद भाई हम कोई भी बाज़ार से ले सकते कोई हैं? भी ले सकते हैं बाज़ार से, और नहीं, पाउडर फॉर्म में हो पाउडर तो फार्म वाला ज़्यादा ले बेहतर लें है। या दूसरा पैलेट्स वाला लेना है? पाउडर फॉर्म में हो तो ज़्यादा बेहतर है। वो वाला ले लें, ठीक है। अच्छा, आप किसी भी अच्छे फैटनिंग फार्म पे चले जाएं, ख़ास तौर पे बड़े जानवरों में। जैसे ये गाय भैंस वगैरह, हाँ जी, बछड़ा फार्मिंग कर। बछड़ा फार्मिंग में चले जाएं, जो कि बहुत हाई लेवल का जी मतलब शौक कर रहे हैं, बड़े-बड़े अच्छी ग्रोथ है उनकी। तो उनको आप देखेंगे, उन्होंने एक खुरलियाँ सी बनाई होती हैं, उसमें वो वंडा डालेंगे, तो उसमें पानी डाल देंगे। सही। तो वो जानवर पानी भी वही पीता है और वंडा भी वही खाता है। बड़े साथ जानवर में वंडा साथ साथ खाता हाँ रहता है। जी, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। सही, मतलब जो रिजल्ट हम वैसे सिंपल वंडा दे रहे हैं उससे ज़्यादा है। उससे ज़्यादा रिजल्ट है। ठीक है। अच्छा, तो एक चीज़ और है, जी लेकिन अगर आप वंडा दे के ऊपर से गुड़ वाला पानी दे लें, शक्कर वाला पानी दे लें, और साथ में उसमें थोड़ा-सा वो आप बेसन डाल लें, तो उसका भी रिजल्ट सेम वही होगा। मतलब आप सिंपल खुशक वंडा दे रहे हैं, हाँ जी, तो साथ में अगर जो हमने पानी बताया था एक पीछे वीडियो में, आपको हाँ उसका जी, लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन उसका में। भी सेम वही रिजल्ट होगा। तो वो अगर पानी आप देना चाहें साथ, तो फिर भी रिजल्ट आपको इसी तरह मिलेगा जैसे ये वाला शरद भाई बताने लगे हैं। तो अच्छा शरद भाई, इसको हमने बनाना कैसे है? जी उस्मान भाई, अच्छा लेकिन अगर बात की जाए कि फीमेल्स में, जी, अच्छा गब्बन बकरियों में। ये गब्बन बकरियों को ना दें तो बेहतर है। ठीक है। ठीक है, फीमेल्स को ना दें तो बेहतर है। खास तौर पे गब्बन बकरियों से ज़रा अवॉइड करें। फीमेल को आप दे लें तो अगर खाली हैं तो फिर कोई इशू वाली बात नहीं। सही। तो वैसे गबन बकरी थोड़ा सा हाँ जी, ना ही मोस्टली देते ये फैटनिंग के लिए होता है ये काम। कि मतलब ठीक है, आपने जानवर का बाया बढ़ाने के लिए, उसका पेट का बाया बढ़ाने के लिए, ग्रोथ ज़्यादा करने के फैट लिए। बढ़ाने के लिए। मकसद ये होता है कि पानी का इंटेक ज़्यादा हो बस। तो ऑटोमेटिकली, क्योंकि वनडे की सूरत में, क्योंकि जानवर को समझने में चस्का पड़ जाता है, हाँ जी, बस मकसद ये होता है तो उनका उसने पानी को कि ज़्यादा पानी का इंटेक ज़्यादा पीना हो। है। बिल्कुल। ठीक है। तो इसका बेहतर ये होता है कि आप 10 किलो की अगर बाल्टी है तो उसमें आधा किलो वंडा जो है ना आप शामिल करें, कम से कम पाउडर फार्म वाला। पाउडर फॉर्म वाला। ठीक है। उसके साथ कोई और चीज़ हमें डालनी है कि कोई चीज़ कोई नहीं गुड़ डालनी है हमने, वगैरह या नहीं कुछ कोई भी? चीज़ नहीं डालनी, सिर्फ यही डालना है हमने। ठीक है। सिर्फ सिंपल वंडा आप आधा किलो ले लें, और पानी साफ़ पानी आप ले लें, तो उसमें मिक्स कर लें। तो उसी टाइम इसको मिक्स करके तो आप जानवर के आगे रख दें। इसमें इसके अलावा आपने नमक वगैरह भी शायद नहीं डालना हमने? नहीं डालना, कुछ भी नहीं डालना कोई हमने। चीज़ नहीं डालनी है। तो ये आप प्रोवाइड करें, और ये पूरा दिन अगर चलता रहे फिर भी इशू कोई नहीं? कोई इशू नहीं है। मतलब जितना भी जानवर इजीली पी ले, हाँ जी, वो कोई इस मसला नहीं, आप दे सकते मतलब हैं। आप आजकल देखें बाज़ टाइम तो लोगों ने, अगर जिन्होंने छतों पे शौक किया हुआ है, खास तौर पे बकरों का, वो सुबह शाम देते ही हैं। सही। ना खुश्क चारा देते हैं, ना हरा देते हैं। तो ये शायद भाई आपने जो बात की है कि गब्बन बकरियों को ना ही दें तो बेहतर है। गब्बन बकरियों का आप जो नॉर्मल वंडा है बिल्कुल, वो ही दें। तो तो ये बेहतर है। पानी वाला इसको उनको ना दें, हाँ क्योंकि जी, इसमें तासीर का भी फ़र्क पड़ेगा, बिल्कुल आ क्योंकि जाए, ठंडी होगी थोड़ी सी, बिल्कुल ऐसे ही। तो इसलिए उनको ना दें। तो बाकी जो चीज़ें हैं, बाकी तेल वगैरह, ऑयल वगैरह, वो चीज़ें आप रेगुलर रखें साथ, तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। जो आप बकरे फार्मिंग जो कर रहे हैं या कुर्बानी के लिए तैयार कर रहे हैं, तो उनको अभी से स्टार्ट कर दें, तो बहुत अच्छा आपको जो है ये 2-3 महीनों में रिजल्ट अच्छा मिलेगा रिजल्ट इंशाल्लाह। मिलेगा, और अच्छे आपके बकरे जो हैं ग्रोथ कर जाएंगे।
और सागर भाई आपको इंशाल्लाह मुकम्मल इसमें डिटेल में, क्योंकि फिर भी आपके माइंड में कोई क्वेश्चन आ रहा है तो आप ज़रूर पूछिए हमसे, तो इंशाल्लाह आपको उसके बारे में भी मुकम्मल मालूमात देके हम खुद भी ये फार्म पे अपने यूज़ करते रहे और बेपनाह इसके हमें रिजल्ट मिले हैं जो कुर्बानी के बकरों के लिए। तो वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। और जितने न्यू व्यूअर्स आए हैं हमारी वीडियो पे, तमाम से रिक्वेस्ट है कि वीडियो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक करें और शेयर ज़रूर किया करें, ताकि जितने भी न्यू फार्मर हैं जो घरों में फार्मिंग कर रहे हैं, छोटे बेस पे फार्मिंग कर रहे हैं, तो कोई अगर वीडियो देख लेता है तो उसका भी फ़ायदा हो सके। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।